फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि गर्मी में कूलिंग किस तरह बढ़ानी है। तो इसमें आप हमारे साथ रहेगा और देखिएगा वीडियो को मुकम्मल। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में लगे हुए घंटी को बटन को ज़रूर दबाइएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो अब हम आपको बताते हैं एक अहम टिप्स जिसकी वजह से जो है अक्सर घरों में जो है ना बर्फ़ फ्रिज की कूलिंग जो है ना कम हो जाती है। तो घर वाले परेशान होते हैं कि क्या करना चाहिए। तो सबसे पहला टिप्स हम आपको बताएंगे, आइए हमारे साथ। सबसे पहले आपने करना ये है कि आपने जो फ्रिज रखा है उसको बिल्कुल ही जो है ना दीवार के साथ चिपका के रख देते हैं। तो थोड़ा सा उसको दूर रखना चाहिए, कम से कम 1 फीट हो या कम से कम 1 बारिश तक रखना चाहिए ताकि इसमें वेंटिलेशन का आपके कंडेंसर हम आपको दिखाते हैं, ये कंडेंसर होता है। तो इसको आपने वक्फे से चेक करते रहना है, जिस तरह हम आपको साफ़ करके दिखाते हैं। तो इसको जो है ना आपने पूरे को साफ़ कर लेना, हम आपको थोड़ा सा करके दिखा देते हैं। और इसको पानी से वॉश भी करते रहना, इसकी वजह से ये नालियाँ ठंडी रहेंगी और आपकी कूलिंग में बेहतरी आएगी। तो दूसरा ये कि हम आपको बताएंगे, ये कंप्रेसर लगाओ नीचे और इसके ऊपर देखें कंप्रेसर ट्रे रखी हुई है। तो कंप्रेसर ट्रे के अंदर आप जो वक्फे से चेक करते रहा करें कि ये कंप्रेसर के ऊपर फिक्स है या आगे पीछे तो नहीं हुई। तो इसको कंप्रेसर के ऊपर फिक्स होना लाजमी है। और इसके अंदर देखें अगर पानी अगर नहीं है इसके अंदर तो पानी इसमें डाल दिया करें ताकि इसमें जो है कंप्रेसर को ठंडा रख सके और आपको कंप्रेसर हीटअप होने से बच सके। तो मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि इसमें पानी किस तरह डालना है। अभी हम आपको दिखाते हैं कि इसमें पानी कैसे डालना है। तो 1 गिलास में पानी लेंगे आप और उसमें जो है ना आपने ये पानी इसमें डाल देना है ताकि जब तक ये पानी इसके अंदर रहेगा तो आपका कंप्रेसर भी ठंडा रहेगा और हीटअप होने से बच जाएगा। तो जब तक आपका कंप्रेसर अगर ठंडा चलेगा तो इसमें कूलिंग में बहुत फ़र्क आएगा। तो दोस्तों इसका खास ख्याल रखना है और आते जाते आपने ये देखते रहना है कि आपकी कंप्रेसर ट्रे में पानी है या नहीं है और कंप्रेसर ठंडा चल रहा है या नहीं चल रहा है, इसका खास ख्याल रखना चाहिए। इसकी वजह से कूलिंग में बहुत बड़ा फ़र्क आता है। तो अक्सर कंप्लेन ये होती है कि गर्मी में कूलिंग करना कम करिए। तो उसकी वजह ये होती है कि गर्मी में जो है इसके गेट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है खुलने का, जिसकी वजह से जो है ना ये कूलिंग जो है ना ज़ाया हो जाती है और आपका जो है ना फ्रिज कूलिंग करना छोड़ देता है। तो हम आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि इसका जो है किस तरह इस्तेमाल करना चाहिए। और हमारे साथ रहिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो अभी हम इस वीडियो को मुकम्मल किया और नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए आप मसाइल समर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।